दोस्तों, इसके पिछले वीडियो में आपने सूर्य से आने वाली 6 रहस्यमयी आवाजों को सुना था, जो कि अलग अलग आवाज डिफरेंट सिचुएशंस में आती हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आपको अंतरिक्ष में मौजूद कुछ मुख्य ग्रहों की आवाजें सुनाने वाले हैं। इससे पहले कि आपके मन में सवाल आए कि अंतरिक्ष में तो वायुमंडल मौजूद ही नहीं है, तो फिर ग्रहों की आवाज को रिकॉर्ड कैसे किया गया? तो साथियों, इसका बहुत ही साधारण सा उत्तर है कि अंतरिक्ष में सभी आवाजें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के रूप में होती हैं और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को ट्रेवल करने के लिए साउंड वेव्स की तरह किसी वायुमंडल की आवश्यकता नहीं होती। हालांकि इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को हम सुन नहीं सकते, लेकिन हमारे वैज्ञानिकों के पास ऐसे उपकरण हैं जो इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को मैकेनिकल वेव्स में बदल सकते हैं और इन मैकेनिकल वेव्स को हम बहुत ही आसानी से सुन सकते हैं। तो अब आप समझ ही गए होंगे कि अंतरिक्ष में उपस्थित ग्रहों की आवाजों को किस तरह से रिकॉर्ड किया जाता है। तो सबसे पहले सुनते हैं हम अपने ग्रह पृथ्वी की आवाज को, जो कि पृथ्वी की बाहरी कक्षा से रिकॉर्ड की गई है। फिर सुनते हैं बुध यानी मरकरी ग्रह की आवाज। इसके बाद शुक्र यानी वीनस ग्रह की आवाज सुनिए। साथियों, मंगल ग्रह यानी मार्स की आवाज को सुनिए। इसके बाद जुपिटर ग्रह की आवाज। फिर सुनिए शनि यानी सैटर्न प्लेनेट की आवाज। अब सुनते हैं यूरेनस ग्रह की आवाज को। साथियों, यह है प्लूटो ग्रह की आवाज। और अब सबसे अंत में सुनते हैं नेपच्यून ग्रह की आवाज को। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपने हमारे अंतरिक्ष में मौजूद अलग अलग प्लैनेट्स की आवाजें सुनी, जिनमें से कुछ तो काफी अच्छी व कुछ काफी डरावनी थी। दोस्तों, आपको कौन से ग्रह की आवाज सबसे ज्यादा डरावनी लगी या फिर सबसे ज्यादा अच्छी लगी, यह आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही अगर आपको आज की इस वीडियो से कुछ नई जानकारी मिली हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर देना। मिलेंगे आपसे अपनी अगली ऐसी ही रोमांचक और रहस्यमय वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो एंड सब्सक्राइब फॉर मोर सच फैक्ट्स। जय हिंद।